बुलेट ट्रेन जो बन रहा है, आपको भी पता है 1 लाख करोड़ रुपया सरकार ने कर्ज लिया है। कर्ज गुजरात तो नहीं पे करेगा, भारत के लोग पे करेंगे। वो कर्ज भारत सरकार ले रही है। 1 लाख करोड़ रुपया अगर आपने 30 साल या 50 साल या 60 साल के लिए लोन ले लिया जापान से बुलेट ट्रेन बनाने के लिए, ट्रेन बना गुजरात में, लेकिन लोन तो भारत के हर लोगों पर आएगा। पूरे देश की आबादी में 10% बिहार के भी लोग हैं, तो 10,000 करोड़ रुपया लोन तो हम लोग पर भी हो गया। 1 लाख करोड़ रुपया लगाकर बुलेट ट्रेन बनाया जा रहा है ताकि अहमदाबाद से बॉम्बे तक बुलेट ट्रेन चले। अच्छी बात है, देश का विकास होना चाहिए। 1 लाख करोड़ रुपया आप लोन लेकर बुलेट ट्रेन बना रहे हैं, बुलेट ट्रेन और बिहार के लोगों को आप पैसेंजर भी नहीं दीजिएगा। हम लोग का इतना भी हक नहीं है।